अरे आ रहे, शर्मा मत। शर्मा क्यों रहा है, आजा। शादी में थोड़ी बुला रहा हूँ, चल। ये जिम है ये? अरे तो मसान घाट लग रहा हमको। 2 साल से जिम कर रहे, देख बॉडी। लग तो नहीं रही है। क्या नहीं लग रही है? तू मुझ पे शक कर रहा है? साले 2 साल से जिम कर रहे, देख बॉडी। क्या अरे मतलब 2 साल हुए जिम करे हुए। चल तुझे भी जिम करवाता, चल। अबे आज कितनी तितली मारूं? क्या बोल रहा है? तुम जिम ला के चुलिया कर रहा है? अरे नाजिम, उसका मतलब है तितली माने बटरफ्लाई। अबे क्या तितलियां मार रहा है तू? 4 साल से जिम में बॉडी नहीं बन रही है। पूरे जिम का नाम खराब रखा है, बाहर कस्टमर क्या सोचेंगे? जिम है कि मसान घाट? अबे ये जिम थोड़ी है बे, या तो मसाज खाना है या तो सब कि मैं मारने आता हूँ। इस थप्पड़ का बदला मैं जरूर लूंगा। तेरी दोनों कस्टमर की मैं ले लूंगा, बता रहा हूँ। अबे ऐसे क्या देख रहा भोंसड़ी के? गाली दे रहा मन में तू मेरे को? बॉयज! अबे बुला रही है बे। आज लगता कुछ ज्यादा आज पूरा पेलेगा। हम लोग बनाएंगे। जिम में आते हैं तो मरवाते हैं ना खाली, मतलब तुम्हें पता है मैंने तुम्हें क्यों बुलाया आज? गाड़ मरवाने के लिए बुलाया। तो बड़े आज क्या मारोगे तुम? सर मैं बाइसेप मारूंगा, ट्राइसेप मारूंगा, लेग मारूंगा। सर मैं तितली मारूंगा, मैं पैर मारूंगा और मैं कान मारूंगा। क्या बोला उसके पहले? सर मैं ट्राइसेप मारूंगा, कंधा मारूंगा, जांग मारूंगा, छाती मारूंगा, गाड़ मारूंगा तेरा। ये छाती और जांग के बाद क्या मारोगे बोले? गलती हो गई सर, मुंह से निकल गया। अब नहीं हो। अबे आयुष, हाँ भोसड़ी के हाथ से जिम। अबे हम भी नहीं जाएंगे, खाली 4 साल से खाली तितलियां मरा रहा मेरी। अब मेरे को बोलता है खाली जांग मारो, जांग मारो। अभी कुछ मारने ही नहीं रहा तितलियां के अलावा। अच्छा गया। अरे भोसड़ी के इधर सुनो। अरे यार फिर ये दिमाग खराब करेगा, फिर पेलेगा हम लोग। अरे कल से सब आवारागर्दी मत करना। सर अब मुझसे तितली न मारी जाएगी। ठीक है, तितली छोड़ो, तुम कुछ मत मारना। कल एक लड़की आ रही है, तुम लोग उसको ट्रेन कर सकते हो या मैं करूँ? लड़की? जिम में लड़की आने वाली है? आयुष हाँ बोले सर, क्या बोल रहा था? अबे कल से तुम नहीं आएगा बोल रहा था मेरे को। मेरे को तो कुछ और सुनाई दिया। अबे वही बोल रहा था मेरे को मैं। अरे क्या बोल रहा था इधर? मेरे को कान में सुनाई दिया कि लड़की आने वाली है। सारा तू सेल्फिश हो गया। तुम दोस्त नहीं, तू सेल्फिश है, सेल्फिश। कल से मैं भी जिम आऊंगा। तुम Harmanım, baba nerede çarşafı? हाय। Harmanım, baba nerede çarşafı? सर और जिम में लड़की क्यों नहीं आ रही है 2 दिन से? सर वो लड़की का नाम क्या है सर? उसे कहीं ट्रेनिंग पे देखा नहीं है। सर पहले कहाँ नहीं लाए? सुनो, तुम्हें बताना मैं भूल गया, वो लड़की सिर्फ आज ही के लिए आई थी। कल्लू हलवाई के जिम में उसने ज्वाइन कर लिया। अब नहीं आएगी? अरे छोड़ो, गएगी। लो 3 बार हो, अब पुशअप पूरा मारो प्रोटीन से। कम ऑन बेटा, तुम जिम। Hey y'all, come look at this. Kormone, beke be 2 4 3 3 9 10 50 60 80 90 100 100 200 1000. Kormone, kormone. Harmanım, baba nerede çarşafı?